Hi guys, we will start away now with your last part of your CVP analysis. This is the last of the series of chapter number 2. Then we'll be continuing with the relevant costing in the next lecture. So now this is part number 6. In this I'm going to be trying to cover up 4 parts as such. First, efficiency ka matlab kya hota hai. Second, evaluation of the proposal or offer. Third, own centers versus franchisee centers and purchases from related parties. Okay, so start kar lete hain aaj ka lecture. So welcome back to super quick revision of SCMPE. So let's start. Efficiency ka ek famous adjustment aata hai. Efficiency increased by 10%. Old direct labor cost was 20 per unit. New labor cost per unit will be kitna? To ek second. Old labor cost kitna tha? 20. Efficiency कितने परसेंट से बढ़ गया बेटा? 10%. Obviously अगर efficiency बढ़ जाएगा cost कम हो जाएगा ना, तो नया cost कितना होगा? So new cost will be. अभी there are two ways for you all to be thinking. First, यार efficiency बढ़ गया उसका मतलब क्या होता है? Sir, units thinking constant, hours will fall. Example, ये जो 20 था, suppose it was 5 hours. At the rate of rupees 4 per hour. Kuch bhi do numbers le raha hun, jiska multiplication 20 ho jayega. Abhi efficiency ka first matlab ki units thinking constant, hours will fall. To chalo theek hai. If hours will fall, to pehle har unit banane ke liye 5 hours lagta tha. Abhi 10% kam time lag jayega bas. So therefore into 4 per hour. तो ये 5 जो है 5 into 90% हो गया, 4 जो है 4 ही रहा. So therefore मैं बस 5 into 4 टाइम पास के लिए ये वाला ब्रेकअप किया था. So 20 into 90%, तो तुम्हारा लेबर कॉस्ट पहले कितना था 20, अभी कितना हो जाएगा 18. This is one way to think of this answer. Other way, ICA usually ये वाले वर्जन के लिए नहीं चाहता है, although तुम लोग जा भी सकते हो, but that's okay. अगर तुमको वो मालूम है कि इंस्टीट्यूट कोई और वैसे करते हैं तो वैसे करो, it is better. दूसरा, efficiency increased by 10%, तो चलो ठीक है. If efficiency increased by 10%, तो फिर दूसरा मतलब देखो, पहले 5 hours काम करके कितना units बना देते थे? 1 unit. दूसरा मतलब क्या होएगा? Hours thinking constant, units will increase. लेकिन अब क्या हो जाएगा, 5 आवर्स काम करके तुम लोग 10% ज्यादा प्रोडक्शन करोगे, मतलब तुम लोग कितना यूनिट्स बनाओगे? 1.1. लेकिन मेरे को तो फिर भी लेबर कॉस्ट चाहिए फॉर 1 यूनिट ओनली, तो 1 यूनिट के लिए कितना टाइम जाएगा? सो देयरफॉर 5 आवर्स डिवाइडेड बाय 1.1, ये जितना भी आता है वो रहने दो, लेकिन सुनो, 1 यूनिट बनाने के लिए आज इतना टाइम जाएगा. यू विल पे द वर्कर्स एट व्हाट रेट? यार 4 रुपीस पर आवर. सो 5 into 4 20 डिवाइडेड बाय 1.1. अगर ये वाला काम करेंगे तो तुम्हारा न्यू लेबर कॉस्ट जो है विल बी 20 डिवाइडेड बाय 1.1. ये आंसर जो है कितना आ जाएगा? 18.18. ICAI usually ये वाला meaning of efficiency ही consider करता है, तो exams के अंदर आप लोग यही वाला चीज करना, ठीक है? Job done, आगे चल पड़ते हैं. सुनो, this is meaning of the term efficiency. तो efficiency के दो मतलब हो सकते हैं, either units thinking constant, hours fall, और hours thinking constant, units will rise. लेकिन दोनों से answer अलग आता है और ICAI second वाला भी करता है, ठीक है? वो इस revision video का अपना first part था. Second, evaluation of the proposals. Kabhi bhi sum aisa puchta hai, you want to accept the proposal, yes or no? These are called as evaluation of proposal questions. Theek hai, agar aisa hai to two methods for you all to be solving. First, find out the profit before the proposal and find out the profit after the proposal. Okay, if profit increases, accept the proposal. Okay, तो यहाँ पे आपको दो statements तैयार करना पड़ेगा. Sir, जब तक proposal नहीं था, कितना profit कमाता था? जब तक, अभी अगर proposal आ गया, कितना profit कमाऊँगा? दो statement के ना काम खत्म कर देना. वरना differential way से कर लो. Differential way मतलब relevant revenue, relevant cost, तो relevant gain या relevant loss.
डिफरेंशियल एनालिसिस मतलब ये सोचो एक्स्ट्रा क्या हो रहा है, ये सोचो एक्स्ट्रा क्या हो रहा है। तो ये सोचो एक्स्ट्रा कितना मिलेगा, ये सोचो एक्स्ट्रा कितना लगेगा। अगर एंड के अंदर गेन है तो इंटरेस्टेड है, वरना नॉट इंटरेस्टेड है। इफ यू अडॉप्ट दिस अप्रोच देन रिमेंबर फोर रूल्स। अगर आप लोग ये वाला चीज कर रहे हो ना, तो देखो नाम से भी पता चलता है जो चीज डिफरेंट हुआ उसी के बारे में बात करो। ओके तो सुनो, चार रूल्स अगर ये वाला काम करने वाले हो तो, इफ समथिंग हैड टू बी डन बिफोर एंड इफ सेम थिंग विल बी डन नाउ ऑल्सो। कोई चीज अगर पहले भी होता था अभी भी होगा, तो बेटा वो तो हमेशा ही होएगा, तो वो इररेलेवेंट हो जाएगा। इररेलेवेंट हो जाएगा क्योंकि वो चेंज नहीं हो रहा। तो ऐसा चीज यहां पर कभी भी नहीं आएगा क्योंकि वो चीज तो सेम ही रहा। फर्स्ट रूल। सेकेंड रूल, अगर कोई चीज पहले नहीं होता था और अगर वही वाला चीज अभी भी नहीं होगा, तो बेटा वो तो कभी भी नहीं होएगा, तो वो हमेशा क्या हो जाएगा, इररेलेवेंट। ऐसा भी चीज उधर नहीं आएगा। लेकिन If something was to happen before, if the same thing does not happen now, कोई चीज पहले हो रहा था लेकिन तेरे decision की वजह से बंद हो जाएगा, तो मेरे को उसके बारे में बात करना पड़ेगा। कोई चीज पहले नहीं हो रहा था अभी हो जाएगा, तो मेरे को उसके बारे में बात करना पड़ेगा। सबको समझ में आता है, बस मेरा काम हो गया। In this particular case, याद रखना कुछ भी relevant है अगर अच्छा है तो आप उसको relevant revenue के अंदर डाल दो, अगर बुरा है तो आप उसको रेलेवेंट कॉस्ट के अंदर डाल दो। ठीक है, जॉब इज डन। आगे ध्यान से भी जरा सुनना। देखो मैंने इसके लिए एक एग्जांपल बनाया ताकि मैं दोनों मेथड सिखा सकूं। अ कंपनी मेक्स 5000 यूनिट्स ऑफ एक्स, 6000 यूनिट्स ऑफ वाई एंड 7000 यूनिट्स ऑफ जेड एंड गेट्स अ कंट्रीब्यूशन ऑफ 2, 3 एंड 4 रिस्पेक्टिवली। ओके, कंपनी हैज गॉट एन ऑफर फॉर 1000 यूनिट्स ऑफ प्रोडक्ट ए। It does not have spare capacity to make A. ठीक है, It will have to sacrifice 500 units of Z to make A. Decide, accept or reject. तो चलो ठीक है। Option 1. Find out the profit before the proposal. Find out the profit after the proposal. If profit will increase, you accept. तो काम कर लेते हैं। तो पहले तुम लोग क्या बनाते थे, 5000 units of X. हर यूनिट के ऊपर 2 मिलता था, तो कितना रुपीस मिल जाता था, 10,000। 6,000 एट द रेट ऑफ 3 कितना मिल जाता था, 18। 7,000 एट द रेट ऑफ 4 कितना मिल जाता था, 28। तो कैलसी लेगा तो 28 प्लस 18 प्लस 10 कितना आ जाएगा, 56,000। अभी अगर प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेगा तो देखो एक्स और वाई को तो कोई फर्क नहीं पड़ता, हाँ, लेकिन जेड का कितना यूनिट सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, 500। तो चलो ठीक है, तो 7000 यूनिट्स बनता था, अभी कितना बनेगा, 6500 into 4 कितना आ जाता है बेटा, 26000। ठीक है, और ये करने के बाद आप लोग ए एक्सेप्ट कर लोगे, तो ए का कितना यूनिट्स का ऑफर था, 1000। ठीक है, अभी 1000 के लिए लेट्स अज्यूम वन स्मॉल थिंग ओवर हियर कि आपको जो कॉन्ट्रीब्यूशन मिलता है, कोई भी एक नंबर लेता हूँ, सपोज आपको कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट जो है आपको 5 रुपीज़ का मिलेगा। ठीक है, सो देयरफॉर इन दैट पर्टिकुलर केस ए से आपको जो कॉन्ट्रीब्यूशन वो मिल रहा है 5 रुपीज़ का मिल रहा है, सो देयरफॉर ए का कितने यूनिट्स का ऑफर था बेटा, 1000। सो देयरफॉर 1000 into 5 रुपीज़, बस ये वाला आंसर निकाल लो। सो देयरफॉर ये अभी भी 10,000 ही आएगा, ये अभी भी 18,000 ही आएगा, ये 26,000 वो आ जाएगा। अपार्ट फ्रॉम दैट जो ये वाला फिगर है ये कितना आ जाएगा, 5000। मैं ये सबको ऐड कर लेता हूँ, सो 18,000 प्लस 10,000 प्लस 26,000 प्लस इन दिस केस 5000। सो देयरफॉर तुम्हारा आंसर जो है कितने रुपीस का आ गया, 59,000। ठीक है, बस तो इस प्रपोजल की वजह से तुम्हारा प्रॉफिट कितने से बढ़ जाता है, 3000। तो आप लोग एक्सेप्ट कर लो। ओके चलो सुनो, ये हो गई एक चीज। अभी यही वाला क्वेश्चन तुम लोग ऐसे भी तो सॉल्व कर सकते हो। देखो डिफरेंशियल वे से, डिफरेंशियल वे से कैसे सॉल्व करेगा, अगर कुछ पहले होता था और अगर अभी भी होगा तो वो यूजलेस है, तो मैं एक्स के बारे में कभी भी बात नहीं करूंगा क्योंकि 10,000 रुपया तो पहले भी मिलता था अभी भी मिलेगा, 18,000 रुपया तो पहले भी मिलता था अभी भी मिलेगा, लेकिन एक्स्ट्रा क्या मिलेगा पहले मेरे को वो तो बताओ। सर ए एक्स्ट्रा मिलेगा ना सर, 1000 यूनिट्स ऑफ ए एट द रेट ऑफ 5 कितना रुपीज एक्स्ट्रा मिल जाएगा, 5000। लेकिन जरा सोचो अगर ए मिल रहा है, तो मैंने इसके बारे में बात कर लिया, लेकिन कुछ लूज भी तो हो रहा है,
क्या लूज हो रहा है सर? जेड का ना कितना यूनिट्स जो है अभी नहीं बन पाएगा, 500 हर यूनिट के ऊपर, कितना रुपीस कमा लेते थे, 4, तो कितना रुपीस विल बी लॉस, 2000, तो तुम्हारा नेट आंसर कितना आ जाएगा, 3000, इज द सेम थिंग, ठीक है। प्लीज एग्जाम्स के अंदर या ऑप्शन 1 करना या ऑप्शन 2 करना, अपना हाइब्रिड मेथड मत करना, ओके? समथिंग एल्स विल ओनली हैपन देन, यू ट्राई टू डू वन ऑफ दीज टू थिंग्स एज सच, ठीक है। चलो, तो ये वाला अपना काम हो गया, दिस इज योर इवैल्यूएशन ऑफ द प्रपोजल वाला पार्ट, ठीक है। अभी आगे चलते हैं, तो सुनो, अभी तुमको ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं क्योंकि दिस इज हॉट टॉपिक इन द बिजनेस दीज डेज। सर मैंने ना सोचा है टू एक्सपैंड माय बिजनेस, मैं फ्रेंचाइजिंग करेगा सर, तो चलो ठीक है। तो आप लोगों ने फ्रेंचाइजीज वगैरह दे दिए, फ्रेंचाइजीज पैसा कमाना स्टार्ट हो गए, तुम लोगों ने सोचा फ्रेंचाइजिंग बंद करता है, मैं अपना स्टोरी खोल डालेगा, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस अगर आएंगे तो एक नॉर्मल चीज हमेशा सोचना, हम लोगों ने ऐसा एक क्वेश्चन किया था कि जिस दिन तुम्हारा फ्रेंचाइजिंग बंद हो जाएगा ना, सामने अगर कुछ नहीं बोला, जो कस्टमर लोग पहले फ्रेंचाइजीज पर आते थे वो डायरेक्टली अपने पास आ जाएंगे क्योंकि हम लोग अपने स्टोर खोलेंगे, तो उनका रेवेन्यू मेरा रेवेन्यू बन जाएगा। लेकिन याद रखना, उनका कॉस्ट अलग होएगा, मेरा कॉस्ट अलग होएगा, उनका जो दुकान है, जो प्लेस ऑफ बिजनेस है, वो किधर और होएगा, मेरा किधर और होएगा, उनके लोग अलग होंगे, मेरे लोग अलग होंगे, ओके। तो ऐसे केसेस के अंदर वो लोग तुम लोग को सम के ना कॉस्ट तो दे देंगे, ओके, रेवेन्यू वो लोग नहीं देंगे क्योंकि ऑब्वियस बात है जो रेवेन्यू पहले वो कमाते थे अभी हम लोग कमा लेंगे, ठीक है। सो मैप द रेवेन्यू, मतलब कॉपी द रेवेन्यू फ्रॉम फ्रेंचाइजीज, बट डोंट कॉपी द कॉस्ट, क्योंकि कॉस्ट अपने कॉस्ट होंगे यार, ओके। नाउ दिस इज वन थिंग, ऐसा क्वेश्चन वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान देना प्लीज, जो भी हम लोगों ने क्लासरूम के अंदर एक ऐसा क्वेश्चन किया था, ठीक है। आगे रिलेटेड पार्टीज, नाउ रिलेटेड पार्टीज मतलब सपोज वन सब्सिडरी कंपनी इज बाइंग समथिंग फ्रॉम होल्डिंग कंपनी और वाइस वर्सा आल्सो, ओके, मतलब कोई ट्रांजैक्शन हो रहा है दो रिलेटेड पार्टीज के अंदर, दैट इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो सुनो, रिलायंस पेट्रो इज सब्सिडी ऑफ रिलायंस इंडस्ट्रीज, ओके, रिलायंस पेट्रो मेक्स अ प्रोडक्ट विच हैज मार्केट प्राइस ऑफ 10, वेरिएबल कॉस्ट इज 7, फिक्स्ड कॉस्ट इज रुपीज 2। बेटा फिक्स्ड कॉस्ट कभी भी पर यूनिट दिया रहेगा तो वो एब्जॉर्प्शन रेट है, तो ये वाला डेटा तुमको कुछ काम में नहीं आने वाला, वो तो एब्जॉर्प्शन रेट है, ठीक है। आगे, RIL wants to buy 1 unit of this product, find the cost of RIL, assuming Reliance Petro has spare capacity, Reliance Petro has no spare capacity. तो चलो ठीक है, देखो किसको प्रोडक्ट खरीदना है, RIL को, किस से खरीदने का है, Reliance Petro से, तो चलो ठीक है। तो जो Reliance Petro प्रोडक्ट बनाता है उसका सेलिंग प्राइस कितना है, 10, उसका वेरिएबल कॉस्ट कितना है, 7, उसके ऊपर कॉन्ट्रीब्यूशन कितना कमाया चाहता है, 3, फिक्स्ड कॉस्ट पर इन तो यूजलेस फिगर है, ठीक है, तो वो चीजों के बारे में बात ही नहीं करना। तो फर्स्ट, रिलायंस पेट्रो हैज स्पेयर कैपेसिटी, तो अब जरा सोचो, रिलायंस ने रिलायंस पेट्रो को पूछा, भाई एक यूनिट तो हमको बेच दे, तो रिलायंस पेट्रो ने बोला 10 रुपए दे, तो तुम RIL है हु इज बाइंग द प्रोडक्ट, ठीक है, तो तुम लोगों ने उसको 10 रुपया दे दिया, तो अपना कॉस्ट जो है कितने रुपीस का लग गया, 10 रुपीस, ठीक है। लेकिन अब जरा सोचो, रिलायंस पेट्रो के पास स्पेयर कैपेसिटी है, अगर रिलायंस पेट्रो के पास स्पेयर कैपेसिटी है तो देखो वो प्रोडक्ट 10 रुपए में बेचेगा, उसका खर्चा कितने का है, 7, तो वो 3 रुपया कमाएगा ना, ओके, सो देयरफॉर लेस कॉन्ट्रीब्यूशन अर्नड बाय रिलायंस पेट्रो कितने रुपीस का, 3। अब जरा सोच, ये वाला चीज हम लोग लेस क्यों करते हैं, सिंपल बात है बेटा, पहले RIL ने 10 रुपया दिया किसको, रिलायंस पेट्रो को, रिलायंस पेट्रो ने वो 10 रुपए कहने से 3 रुपए कमा लिया, ये 3 रुपया अल्टीमेटली होल्डिंग कंपनी को ही वापस जाएगा, तो जरा सोचो, पहले होल्डिंग कंपनी ने 10 रुपए का खर्चा किया लेकिन 3 रुपए उसको वापस आ गया फ्रॉम द सब्सिडरी कंपनी क्योंकि इट इज पार्ट ऑफ इट, ओके, तो उसके लिए कॉस्ट गिर के कितने रुपीस का हो गया, 7, ओके, सो देयरफॉर इन दिस पर्टिकुलर केस RIL का कॉस्ट यहां पर गिर के कितने रुपीस का हो गया, 7। अगर ऐसा रहा तो ये जो कॉन्ट्रीब्यूशन टू बी अर्नड है वो हम लोग लेस कर देंगे, ठीक है, ये वाला एक चीज। दूसरा, रिलायंस पेट्रो हैज नो स्पेयर कैपेसिटी, तो क्या हुआ,
आरआईएल ने रिलायंस पेट्रो को बोला हमको एक यूनिट दो ना, रिलायंस पेट्रो ने बोला अपने पास कोई स्पेयर कैपेसिटी नहीं है, हम लोग नहीं बना के देगा। रिलायंस ने बोला बना के दो, यू आर माई सब्सिडरी कंपनी, ओके तो जो मैं बोलता है वो होएगा। तो अभी रिलायंस पेट्रो के पास एक ही ऑप्शन है, एक ऑप्शन क्या है, सैक्रिफाइस वन यूनिट इन द मार्केट एंड सेल वन यूनिट टू रिलायंस, दैट इज आरआईएल, ठीक है। बस अब जरा सोचो अगर ऐसा होगा तो कॉमन सेंस है रिलायंस पेट्रो ने कुछ पैसा तो कमाया ही नहीं, क्योंकि अगर रिलायंस मतलब आरआईएल से कमा लिया तो उसने मार्केट से लूज भी तो कर दिया, ओके। सो देयरफॉर यहां पे कंट्रीब्यूशन टू बी अर्नड कितना रहेगा, जीरो। तो अल्टीमेटली ऐसे केसेस के अंदर आरआईएल का जो फाइनल कॉस्ट है वो कितने रुपीज का रहेगा, 10। तो अगर आपके पास स्पेयर कैपेसिटी था तो आप एक्स्ट्रा कमा रहे, तो आपका जो कॉस्ट है वो कम हो रहा है बिकॉज ऑफ द कॉन्ट्रीब्यूशन दैट यू अर्न। लेकिन अगर सपोज आपको मार्केट से लूज करके ये वाला चीज एक्सेप्ट करने की जरूरत है, तो आप या आपका कोई सब्सिडरी कंपनी ये ट्रांजैक्शन की वजह से कुछ कमाएगा ही नहीं, क्योंकि अगर तुमसे कमा रहा है मार्केट से लूज भी तो कर रहा है ना यार, ठीक है। चलो ये हो गया तुम्हारा फाइनली चैप्टर नंबर 6 जो था, सॉरी जो चैप्टर नंबर 2 था उसका एंडिंग, ओके। सो सीवीपी एनालिसिस आई हैव फिनिश्ड विद दिस पर्टिकुलर एग्जांपल, मोस्ट ऑफ योर क्वेश्चंस आई हैव ट्राई टू कवर थ्रू दिस पर्टिकुलर 5 लेक्चर्स एज सच, दैट इज योर लेक्चर नंबर 1, लेक्चर नंबर 2, लेक्चर 3, लेक्चर 4 एंड लेक्चर 5। इन द नेक्स्ट लेक्चर व्हेनेवर वी मीट वी विल बी स्टार्टिंग अवे विद रेलेवेंट कॉस्टिंग, ओके, दैट इज एडवांस पार्ट ऑफ सीवीपी एनालिसिस। सी यू ऑल इन द नेक्स्ट लेक्चर।